الرحمن الرحیم السلام علیکم تمام دوستوں کو ایک بار پھر خوش آمدید دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ڈراما سیریل ارطغرل غازی کے سیزن 2 کی ایپیسوڈ نمبر 55 کے بارے میں بتانے اور دکھانے جا رہے ہیں اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ایپیسوڈ نمبر 55 میں کیا کچھ ہونے جا رہا ہے اور کیا کیا دیکھنے کو ملے گا ڈراما کے بارے میں جاننے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں دوستو اس قسط کے شروع میں آپ دیکھیں گے کہ تیمور گلبانو کو قتل کرنا چاہ رہا ہوتا ہے مگر ارطغرل نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے جس پر تیمور کہتا ہے کہ ارطغرل جس عورت کو تم بچانا چاہ رہے ہو وہ عورت قاتل ہے جس پر ارطغرل کہتا ہے کہ تیمور میں کسی کو بچا نہیں رہا اگر تم نے اس کو قتل کر دیا تو ہم سچ نہیں جان پائیں گے اس کے بعد گندکتو سپاہیوں سے کہتا ہے کہ گلبانو کو یہاں سے لے جاؤ جس پر تیمور کہتا ہے کہ نہیں یہ کہیں نہیں جائے گی جس پر حائمہ خاتون غصے سے کہتی ہے کہ بس کرو تیمور کیا سوچ کر تم لوگ یہ کر رہے ہو تیمور اپنا خنجر پیچھے ہٹاؤ پھر حائمہ خاتون سپاہیوں سے کہتی ہیں کہ گلبانو کو یہاں سے لے جاؤ اس کے بعد سپاہی گلبانو کو وہاں سے لے جاتے ہیں دوستو اس کے بعد حائمہ خاتون کی دکھ کی وجہ سے طبیعت خراب ہو جاتی ہے جبکہ سمر تکیم حائمہ خاتون کو وہاں سے لے جاتا ہے اس کے بعد ارطغرل اور گندکتو اس خیمے میں آتے ہیں جہاں سپاہیوں نے گلبانو کو پکڑا ہوا آتا ہے وہ قبیلے کے ڈھول بجنا شروع ہو جاتے ہیں ڈھولوں کی آواز سن کر ارطغرل گلبانو سے کہتا ہے گندکتو بھائی لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ سردار خوشنود مر گئے ہیں اس پر گندکتو کہتا ہے کہ انشاءاللہ ہم گلبانو کو جیل والے خیمے میں لے جائیں گے اور اس کے بعد ارطغرل سردار خوشنود کے سرداری خیمے سے باہر آتا ہے دوستو اسی دوران وہاں قبیلے کے لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور وہ سردار خوشنود کے خیمے میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں اس پر سپاہی لوگوں کو داخل ہونے سے روکتے ہیں اس کے بعد ارطغرل دوہان بامسی اور ترگت سے کہتا ہے کہ قبیلے کے لوگوں کو آگے مت بڑھنے دینا اس کے بعد دوہان بامسی اور ترگت خیمے کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں دوستو اسی دوران ارطغرل اور گندکتو خیمے سے باہر آتے ہیں اور ان کے پیچھے تیمور کے سپاہی گلبانوں کو لے کر آ رہے ہوتے ہیں قبیلے کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ قاتل ہے اسے ہمارے حوالے کر دو دوستو جب سپاہی گلبانوں کو قید والے خیمے میں لے کے جا رہے ہوتے ہیں تو قبیلے کے لوگ گلبانوں کو قتل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور سپاہی انہیں روکنے کی کوشش کرتے ہیں اس افراتفری میں دوہان گلبانوں کو بچاتے ہوئے زخمی ہو جاتا ہے دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ تیمور اپنے والد کی میت کے پاس بیٹھا ہوا ہے جبکہ مہردین تیمور سے کہتا ہے تیمور جنازے کے بعد جو آپ نے سب سے پہلے کام کرنا ہے وہ عدالت لگانا ہے دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ارطغرل دوہان اور گندکتو گلبانو کو قید والے خیمے میں لے کے جاتے ہیں گلبانو ارطغرل سے کہتی ہے کہ حضور اس مسئلے کو عدالت میں نہ لے کے جائیں بلکہ مجھے ابھی قتل کر دیں تاکہ آپ کی بھی جان اس مسئلے سے چھوک جائے میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے آپ کو کوئی نقصان ہو جس پر ارطغرل کہتا ہے کہ میری بہن پرسکون رہو انشاءاللہ فتح انصاف کی ہوگی اور اس کے بعد ارطغرل اور گندکتو وہاں سے چلے جاتے ہیں اس کے بعد گلبانو دوہان سے کہتی ہے آپ کو میری وجہ سے زخم لگا ہے جس پر دوہان گلبانو سے کہتا ہے کہ گلبانو میں جانتا ہوں کہ تم بے قصور ہو دوستو اسی دوران تیمور کا سپاہی باقر خیمے میں داخل ہوتا ہے اور وہ دوہان سے کہتا ہے تم اس قاتل عورت کے ساتھ کیا کر رہے ہو جو بھی اس عورت کا ساتھ دے گا وہ ہماری تلواروں کا مزہ چکھے گا اس پر دوہان اپنا خنجر نکال کر باقر کی گردن پر رکھ لیتا ہے جس پر گلبانو کہتی ہے دوہان اس کو چھوڑ دو جس کے بعد دوہان غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ارطغرل اور گندکتو قید والے خیمے کے باہر کھڑے ہیں اور قبیلے کے لوگ گلبانو کو قتل کرنے کے لیے قید والے خیمے میں جانے کی کوشش کرتے ہیں جس پر وہاں پہ موجود سپاہی انہیں روک رہے ہوتے ہیں اس کے بعد ارطغرل اور گندکتو وہاں سے چلے جاتے ہیں دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ حائمہ خاتون اپنے خیمے میں بہت غمگین ہو کر بیٹھی ہوئی ہیں اسی دوران وہاں پر سمت اکیم اور ارطغرل بھی موجود ہیں اسی دوران وہاں طبیب عارف آتے ہیں اور طبیب عارف ارطغرل سے کہتے ہیں ارطغرل صاحب مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے جس پر ارطغرل کہتا ہے کہ طبیب عارف صاحب بیٹھ جائیں میں آپ کی بات سن رہا ہوں جس پر طبیب عارف ارطغرل سے کہتا ہے کہ میں نے مہردین کو تیمور سے بات کرتے ہوئے سنا ہے وہ جنازے کے فوراً بعد عدالت لگانا چاہتا ہے جس پر ارطغرل کہتا ہے مہردین جلد از جلد گلبانو کو قتل کرنا چاہتا ہے اور اسی طرح وہ مہر کا معاملہ بھی دبانا چاہتا ہے اور سردار خوشنود کے قتل کا بھی لیکن میں یہ سب کچھ نہیں ہونے دوں گا اس پر حائمہ خاتون کہتی ہیں کہ ارطغرل اگر اس نے یہ کرنے کا ارادہ کر لیا ہے تو تم اسے کیسے روکو گے جس پر ارطغرل کہتا ہے کہ امی جان جنازے کے فوراً بعد ہم تیمور سے بات کریں گے اور ہم اسے کہیں گے کہ قبیلے کا نیا سردار چننے کے لیے وہ عدالت لگائے اس پر حائمہ خاتون کہتی ہیں کہ بیٹا اس سے کیا تبدیل ہوگا کل عدالت ہر صورت میں لگے گی
जिस पर अर्तुगरुल कहता है कि अम्मी जान हमारे पास पूरी रात है और गुलबानों को बचाने के लिए ये रात काफी है। हेमा खातून कहती हैं कि अर्तुगरुल मुझे तुम पर यकीन है, तुमने जो कुछ करना है जल्दी करो और जल्दी से इस मामले को खत्म करो। इसके बाद हेमा खातून वहां से चली जाती हैं। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि अर्तुगरुल, दुहान, तुर्गत और बामसी एक खेमे में मौजूद हैं। अर्तुगरुल दुहान से कहता है कि दुहान क्या तुम कबीला बदर होने के लिए तैयार हो, जिस पर दुहान कहता है कि जी भाई मैं तैयार हूँ। फिर अर्तुगरुल मजीद कहता है आज रात हम गुलबानों को इस कबीले से भगाने में उसकी मदद करेंगे। दोस्तों इसके बाद अर्तुगरुल गुलबानों को कबीले से भगाने का मंसूबा बताता है। अर्तुगरुल कहता है कि दुहान एक बात का ख्याल रखना कि गुलबानों को भगाने का इल्जाम तुर्कत और बामसी पर नहीं आना चाहिए। फिर अर्तुगरुल दुहान से कहता है कि गुलबानों को भगा कर बोरक नामी पहाड़ियों पर चले जाना और वहाँ मेरी तरफ से खबर का इंतजार करना। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कबीले के लोग सरदार खुशनूद के मैयत को लेकर कब्रिस्तान में दफन कर देते हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि सरदार खुशनूद की मैयत का जनाजा पढ़ के उसको दफन कर दिया जाता है। तैमूर, महरदीन, सुमर्त, केम, गुंदुक्तू और कबीले के दीगर मौजज़ीन कब्र पर मट्टी डाल रहे होते हैं। और इसके बाद आप देखेंगे कि तैमूर सरदार खुशनूद के सरदारी खेमे में आलिया, गुंजा गोल और रोशनी के साथ मौजूद है। इसी दौरान वहाँ हेमा खातून और अर्तुगरुल आते हैं। तैमूर हेमा खातून को देखकर उनसे मिलता है और फिर हेमा खातून और अर्तुगरुल भी वहाँ पर बैठ जाते हैं। फिर हेमा खातून कहती हैं कि बेटा अपने कबीले को एक दिन भी बगैर सरबराह के ना छोड़ो। जिस पर आलिया कहती है कि जिस कातिल औरत ने हमारे सरदार की जान ली है उसका हिसाब आज ही होगा। जिस पर हेमा खातून कहती है इसका फैसला मुंतखब सरदार को करना चाहिए न कि तुम्हें। जिस पर गुंजा गुल कहती है कि अम्मा हेमा मेरे बाबा भी कबीले के सरदारों में से हैं। इस पर अर्तुगरुल कहता है लेकिन वो कबीले के सरदार नहीं हैं। ये कोई रियासती मसला नहीं है, ये कबीले का अंदरूनी मसला है, इसलिए कबीले का सरदार ही इस मसले का हल करेगा। जिस पर आलिया कहती है हेमा खातून आपकी सोच गलत है। ये सुनकर तैमूर कहता है मैं जान अम्मा हेमा और अर्तुगरुल ठीक कह रहे हैं। तैमूर मजीद कहता है कि कबीले को एक रात भी बगैर सरबराह के छोड़ना हमारी रवायात के मुख्तलिफ है। दोस्तों तैमूर की ये बात सुनकर आलिया और गुंजा गुल को बहुत गुस्सा आता है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि महरदीन अपने खेमे में मौजूद है। इसी दौरान वहां गुंजा गुल आती है। अम्मा हेमा और अर्तुगरुल साहब तैमूर के पास गए हैं और उन्होंने नए सरदार के लिए सरदारों को इकट्ठा करने पर कायल कर लिया है। ये सुनकर महरदीन गुस्से से खड़ा हो जाता है और गुंजा गुल कहती है तैमूर सरदार मुंतखब होकर अदालत की क्यादत करना चाहता है, फिर वो मुझसे और सिलजान खातून से सवाल करेगा। जिस पर महरदीन कहता है हम भी कोई तदबीर करेंगे। फिर साजिशी महरदीन गुंजा गुल से कहता है तैमूर को सिलजान के बतानों का पता चले। अब तुम गुंदुक्तू के पास जाओ और उससे बताओ कि उसकी बीवी किस किस्म की है। अगर अर्तुगरुल अदालत में ताखिर करना चाहता है तो जरूर उसके दिमाग में कुछ चल रहा है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि महरदीन अपने खेमे में मौजूद है और इसी दौरान वहां तैमूर का सिपाही बाकर आता है और वो कहता है कि हुजूर आपने मुझे क्यों बुलाया। जिस पर महरदीन कहता है मेरा ख्याल है कि अर्तुगरुल कुछ कर रहा है। अर्तुगरुल और उसके सिपाहियों पर नजर रखने के लिए अपने एतमाद के सिपाहियों का इंतखाब करो, अगर तुम्हें कुछ भी मशकूक लगे तो आकर मुझे फौरन बताओ। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि हेमा खातून अपने खेमे में बैठी हुई हैं और उनके पास अर्तुगरुल और सुमर्त भी बैठे हुए हैं। अर्तुगरुल हेमा खातून से कहता है कि अम्मी जान मुझे आपसे कोई बात करनी है। इस पर हेमा खातून कहती हैं कि बोलो अर्तुगरुल मैं सुन रही हूँ। अम्मी जान मेरा ख्याल है कि अब हिजरत का वक्त है। जिस पर हेमा खातून कहती हैं कि बेटा अब ये बात कहाँ से आ गई। जिस पर अर्तुगरुल कहता है अम्मी जान मैं समझता हूँ कि ये जमीनें वो जमीनें नहीं हैं जहाँ कई कबीले की जड़ें मजबूत हो सकें। इस पर हेमा खातून कहती हैं कि बेटा तुम क्या चाहते हो, हम कहाँ जाएं। जिस पर अर्तुगरुल कहता है कि अम्मी जान मैं चाहता हूँ हम अपनी रियासत की बजंतीनी सरहदों पर जाएं। इस पर हेमा खातून कहती हैं कि ठीक है अर्तुगरुल, मगर गुंदुक्तू इस बारे में क्या कहता है। हेमा खातून की ये बात सुनकर अर्तुगरुल खामोश हो जाता है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि दुहान गुलबानों को भगाने के लिए अर्तुगरुल के बनाए हुए मनसूबे पर अमल करता है और वो कबीले से घोड़े बाहर ले जाने के लिए इस्तंबल से घोड़े खो रहा होता है, जबकि महरदीन के मुंतखब किए हुए सिपाही दुहान को छुपकर देख रहे होते हैं। और इसी दौरान वहां तुर्गत आता है और वो उन दो सिपाहियों को देख लेता है और जल्दी से तुर्गत दुहान के पास जाता है। जिस पर दुहान तुर्गत से कहता है तुर्गत तुम यहाँ क्या कर रहे हो, क्या तुम भाई की बात भूल गए हो। इस पर तुर्गत कहता है कि दुहान हमारा पीछा किया जा रहा है, तुम घोड़े लेकर नहीं जा सकते।
फिर दुहान कहता है कि तो फिर घोड़े कौन लेकर जाएगा, जिस पर दुर्गत कहता है घोड़े अब्दुल रहमान लेकर जाएगा। ये सुनकर दुहान परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं रात को क्या करूंगा। वो दुहान गुस्से से कहता है मैं गुलबानों को कैसे भुकाऊंगा, जिस पर तुर्गत कहता है दुहान पुरसकून हो जाओ मैं सोच रहा हूँ। फिर दुहान तुर्गत से कहता है कि मैं और मामसी लड़ना शुरू हो जाएंगे और तुम उस अफरा तफरी में वहाँ से निकल जाना, मगर बाकी सिपाहियों को ये लगना चाहिए कि तुम खेमे के अंदर हो। इसके बाद आप देखेंगे कि हेमा खातून अपने खेमे में बैठी हुई हैं। इसी दौरान वहाँ गुंदुगतू आता है। हेमा खातून कहती हैं कि आओ बेटा बैठ जाओ, और फिर वो मजीद गुंदुगतू से कहती हैं बेटा मैं एक मामले पर तुम्हारी राय जानना चाहती हूँ, जिस पर गुंदुगतू कहता है जी अम्मी जान मैं सुन रहा हूँ, जिस पर हेमा खातून कहती हैं दोनों कबीलों के इत्तेहाद को अब जारी रखना ज्यादा मुमकिन नहीं है। इस पर गुंदुगतू कहता है कि अम्मी जान ये आप क्या कह रही हैं, क्या आप नहीं जानती नौयान वापस आएगा, हमें इस इत्तेहाद की जरूरत है। अम्मी जान याद करें पिछली दफा हिजरत में हमारे साथ क्या हुआ था, हमारे कितने से लोग शहीद हो गए। फिर गुंदुगतू मजीद कहता है अम्मी जान क्या आपको ये अर्तुगरुल ने कहा है। ये सुनकर हेमा खातून खामोश हो जाती है। फिर गुंदुगतू कहता है कि अम्मी जान अर्तुगरुल की ये आरजी ख्वाहिशात के पीछे मत जाएं, अर्तुगरुल के लिए इतनी सारी जिंदगियों को खतरे में मत डालें। इसके बाद गुंदुगतू खड़ा हो जाता है और कहता है कि अम्मी जान सोच समझकर फैसला करें, और फिर भी इसके बाद आप इस फैसले पर बजिद हैं तो अम्मी जान एक बात याद रखें, मैं कसम उठाकर कहता हूँ कि मैं इस दफा आपके साथ नहीं जाऊँगा। ये सुनकर हेमा खातून बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है और फिर गुंदुगतू वहाँ से चला जाता है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे की दुर्गा का सरदार मुंतखिब करने के लिए कबीले में जिरगा हो रहा है और उस जिरगे की क़यादत महरुद्दीन कर रहा है। महरुद्दीन कहता है कि आप सब यहाँ तशरीफ लाए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर वो मजीद कहता है कि अब हमारे कबीले का नया सरदार मुंतखिब करने का वक्त आ गया है, जिस पर तबीब आरिफ कहते हैं कि महरुद्दीन साहब आपको इस जिरगे की क़यादत हासिल करने का शरफ हासिल हुआ है, तो हम सब ये जानना चाहते हैं कि आपका उम्मीदवार कौन है। जिस पर महरुद्दीन कहता है कि मेरा उम्मीदवार सरदार खुशनूर का बहादुर बेटा तैमूर है, जिस तबीब आरिफ और तैमूर महरुद्दीन का शुक्रिया अदा करते हैं। इस पर वहाँ पर मौजूद एक सरदार कहता है कि हम तैमूर साहब की बहुत इज्जत करते हैं, मगर हम सब जानते हैं कि वो सिपाहियों के सरबराह की हैसियत से कामयाब नहीं हुए थे। मुझे इस बात का तजस्सुस है कि वो दुर्गा कबीले के सरदार की हैसियत से कैसे कामयाब होंगे। जिस पर महरुद्दीन कहता है कि तैमूर में वो तमाम खूबियाँ पाई जाती हैं जो कि एक सरदार में होनी चाहिए। जिस पर वहाँ पर मौजूद एक सरदार कहता है कि महरुद्दीन साहब आप इतने यकीन से कैसे कह सकते हैं तैमूर इस फर्ज को बखूबी निभा सकेगा। महरुद्दीन कहता है कि तैमूर साहब मंगोल काफरों के खिलाफ बहादुरी से लड़े, मौत को शिकस्त दी और अपनी सरदारी के लिए अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया। सरदार खुशनूद की बहादुरी तैमूर में नजर आती है। इसके बाद तबीब आरिफ कहते हैं कि जो लोग दुर्गा कबीले के सरदार की हैसियत से तैमूर को देखना चाहते हैं वो अपना हाथ उठाएं, जिस पर तबीब आरिफ ही सबसे पहले अपना हाथ खड़ा करते हैं और इसके बाद महरुद्दीन अपना हाथ खड़ा करता है और इसके बाद देखते ही देखते वहाँ पर मौजूद तमाम सरदार अपना हाथ खड़ा कर देते हैं और इसी के साथ तैमूर दुर्गा कबीले का नया सरदार मुंतखब हो जाता है। दोस्तों इसके बाद महरुद्दीन सरदारी अलामतें सरदार तैमूर के हवाले करता है। दोस्तों इसके बाद वहाँ पर मौजूद तमाम सरदार सरदार तैमूर के हाथ का बोसा लेते हैं और इत्तेहाद का ऐलान करते हैं। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि अर्तुगरुल अपने सिपाहियों के साथ एक खेमे में मौजूद है। दुहान अर्तुगरुल से कहता है भाई हम तैयार हैं, मगर महरुद्दीन ने हमारे पीछे अपने आदमी लगाए हैं और वो हमारी हर हरकत को देख रहे हैं। और फिर तुर्गत अर्तुगरुल से कहता है हम रात को इनसे बच निकलेंगे और सब संभाल लेंगे, आप फिक्र ना करें। जिस पर अर्तुगरुल कहता है मुझे तुम पर यकीन है, होशियार रहना। और फिर वो मजीद कहता है जब उन्हें पता चलेगा कि क्या हुआ है तो तैमूर सबसे पहले अपने सिपाहियों को हमारी तरफ भेजेगा, जब तैमूर के सिपाही आए तो मजाहमत ना करना और अपने आप को उनके हवाले कर देना। ये सुनकर तुर्गत कहता है ठीक है भाई, लेकिन बामसी गहरी सोच में डूब जाता है जैसा कि उसे ये बात पसंद न आई हो। इस पर अर्तुगरुल बामसी की तरफ देखता है और कहता है बामसी क्या तुम मेरी बात समझ गए हो। जिस पर बामसी कहता है जी भाई समझ गया हूँ। इसके बाद दुहान अर्तुगरुल से गले मिलता है और अर्तुगरुल वहाँ से चला जाता है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि ये तबीब आरिफ अपने तबी खेमे में मौजूद हैं और उनके पास अर्तुगरुल और सुम्मत अकीम खड़े हैं। तबीब आरिफ कहते हैं कि जिन लोगों का ख्याल था कि तैमूर ना तजर्बाकार हैं और वो इस ओहदे के लिए काबिल साबित नहीं हो सकता, उनको महरुद्दीन ने इस बात पर कायल किया कि वो तैमूर को सरदार मुंतखब करें। इस पर सुम्मत
عمر تکیم کہتا ہے کہ اگر مہدین درگا کا سردار نہیں بننا چاہتا پھر وہ کیا چاہتا ہے جس پر ارتغل کہتا ہے اگر مہدین قبیلے کا سردار نہیں بننا چاہتا تو اس کے عزائم کچھ اور ہیں وہ اپنی خدمت کا انعام کونیا میں موجود امیر سعد الدین کو پیک سے لے گا وہ ہڈی کا بڑا ٹکڑا لے گا تو دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگلی قسط دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تب تک کے لیے اللہ حافظ